ألا بذكر الله تطمئن القلوب الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين والحمد لله رب العالمين محترم حضرات بزرگوں اور بھائیوں میں نے قرآن کریم کی ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے جس کا ترجمہ ہے اگر یہ اہل کتاب ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کی تمام برائیاں معاف فرما دیتے ہیں اور ضرور انہیں راحت و آرام کی جنتوں میں لے جاتے ہیں۔ میرا اس آیت کو پڑھنے کا مقصد ابھی جو دسمبر کے تعلق سے گزشتہ جمعہ بہت ساری باتیں ہوئی تھیں کہ نیا سال جو مناتے ہیں اور اپنے آپ کو گناہوں میں جو مبتلا رکھتے ہیں یہ آیت انہی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی لوگوں کے لیے فرمایا ہے کہ اگر یہ تقویٰ اختیار کر لیتے اور پرہیزگاری اختیار کر لیتے تو انہیں آرام کی زندگی عطا فرماتے اور جنت عطا فرماتے۔ جیسا کہ میں نے گزشتہ جمعہ عرض کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت انسان میں سب سے افضل جو بنایا ہے مسلمان کو ایمان والے کو بنایا اور ایمان والے کی جان اور مال کو جنت کے بدلے خرید لیا۔ اب جب جنت کے بدلے ہماری جان اور ہمارا مال خرید لیا ہے تو نہ اس جان پر ہمارا حق ہے نہ اس مال پر ہمارا حق ہے۔ تو یہ اسی آیت کی طرف اشارہ ہے۔ اور جب انسان دنیا کے اندر زیادہ آرام اور زیادہ سہولیات جس کو میسر ہوتی ہیں اس کو اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے۔ جیسا کہ گزشتہ جمعہ میں نے بتایا تھا کہ ایک مسلمان کا اور یہودی کا انتقال ہونے والا تھا۔ مسلمان کو زیتون کا تیل کھانے کا خواہش ہوئی کہ مجھے زیتون کا تیل کھا لوں اور یہودی کو مچھلی کی خواہش ہوئی۔ تو بہت تفصیلی واقعہ میں نے آپ کو سنایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے کے ذریعے مچھلی کا انتظام یہودی کے لیے کر دیا لیکن زیتون کا تیل مسلمان کے گھر میں رکھا ہوا تھا اس کے باوجود اس کو گروا کر اس کی بوتل کو توڑوا دیا۔ فرشتے نے پوچھا کہ اے اللہ جس کے یہاں مچھلی نہیں تھی مچھلی کے اسباب نہیں تھے آپ نے اس کو مچھلی کھلا دی اور جس کے گھر میں زیتون کا تیل تھا وہ ایمان والا تھا وہ اس کے باوجود آپ نے اس تیل کو ضائع کروا دیا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ دراصل میری ایک رحمت ہے دنیا کے اندر جو نیک کام کرتا ہے اس نیکی کا بدلہ اگر بے ایمان ہے ایمان والا نہیں ہے تو اس کا دنیا ہی میں اس کو اجر دے دیا جاتا ہے۔ تو اس یہودی کا ایک نیک کام باقی تھا تو آنے سے پہلے مچھلی کھلا کر اس کی تمنا کو پورا کر دیا اور اس کا حساب ہم نے برابر کر دیا۔
और मुसलमान का एक गुनाह था, उसका हमने जैतून का तेल गिराकर उसको तकलीफ पहुंचाई। जब उसको तकलीफ हो गई तो उस तकलीफ के बदले में हमने उसके गुनाह को माफ कर दिया। अल्लाह ताला जो है बड़े रहीम है, करीम है, गफूर है। अगर हम अल्लाह से अपने मामलात को जोड़ लेते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला आसान फरमा देते हैं। लेकिन सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अन्हुम अजमाइन की जिंदगी बड़ी अजीब जिंदगी थी। अगर आपको कुछ सहूलत मिलती और कुछ नेमतें दुनिया में मिलती तो परेशान हो जाते। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के बारे में आता है कि आपने एक मर्तबा अपने किसी जानने वाले से, अपने अजीज से कहा कि मुझे पानी पिलाओ। तो वो गया और अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के लिए शरबत लेकर आया। तो हजरत अमीरुल मोमिनीन ने शरबत को देखा तो आपकी आंखों से आंसू जारी हो गए। लोगों ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन आप क्यों रोते हैं, आपको खुश होना चाहिए। आपने पानी मांगा और आपको पानी के बजाय शरबत पेश किया जा रहा है, ये तो खुश होने की बात है। तो सैयदना अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, मुझे कुरान करीम की एक आयत याद आ रही है और वही आयत मुझे रुला रही है। ऐसा ना हो कि उमर बिन खत्ताब को कह दिया जाए, इज़हब तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम दुनिया वस्तमतअतुम बिहा। कुरान करीम ने कहा कि तुम अपनी नेमतें दुनिया के अंदर लूट चुके हो, लिहाजा तुमने खूब मजे उड़ाए हैं। ऐसा ना हो कि मुझे ये जो नेमतें मिल रही हैं मेरी नेकियों के अजर की वजह से मिल रही हो, और तब कयामत के दिन ये कह दिया जाए कि आपको आपकी नेकियों का अजर दुनिया में मिल गया था, लिहाजा अब आपका जन्नत में कोई रास्ता नहीं है, इसलिए मैं रो रहा हूं। आप इतना रोते थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला के ताल्लुक से आता है कि आपके रुखसारों पर लकीरें पड़ जाती थी, आपके कल्लों पर लकीरें पड़ जाती थी, हालांकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुराद मुस्तफा थे। आपने अल्लाह से उनको मांगा था और अशराए मुबशरा में से थे। आपको जो है दुनिया ही के अंदर जन्नत की अल्लाह ताला ने जो है बशारत दे दी थी। आप बिल्कुल पाक और साफ थे, आपकी जन्नत का ऐलान हो चुका था। लेकिन मोमिन की यही शान है कि जितना भी हो सके वो अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाए और अल्लाह से मांगे और सजदा और सुजूद करे। और दुनिया के अंदर जितनी मुसीबतें इंसान झेल लेता है, इंसान जितनी मुसीबतें बर्दाश्त करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके मर्तबे को इतना बढ़ाते हैं। आज दुनिया के अंदर हमारे आमाल कितने कमजोर हैं, मैं और आप खुद जानते हैं, हमें कहने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये जो छोटी छोटी परेशानियां जो आ रही हैं, छोटी छोटी मुसीबतें मुसलमानों के साथ जो ज्यादतियां हो रही हैं, ये मैं समझता हूँ कि शायद अल्लाह तबारक व तआला हमें जगा रहे हैं कि अभी वक्त है कि तुम अल्लाह के आगे आ जाओ। अभी हमारे पास वक्त है कि हम मस्जिदों में आ जाए, अल्लाह के आगे सजदे करें, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाए और रोए और अपने मामलात को दुरुस्त करें। और अगर अभी भी हम नहीं समझे और अपने आप को अल्लाह के हवाले ना किया तो फिर अल्लाह ही ताला हमारा निगहबान है, अल्लाह ही ताला माफ करवाने वाले हैं। इसलिए कि आज हम ये समझते हैं कि अगर हम छोटी सी तिजारत करें तो लोगों से हमारे मामला दुरुस्त नहीं हो सकते। अगर हम कारोबार कर रहे हैं, जब तक हम झूठ नहीं बोलेंगे हमारा काम नहीं चलेगा, जब तक हम दबा और धोखेबाजी नहीं करेंगे हमारा काम नहीं चलेगा, ऐसा नहीं है। अगर इंसान चाहे तो कितना बड़ा हो जाए, हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला से बड़ा बादशाह आज तक दुनिया में नहीं हुआ। 22,000 मुरब्बा मील का बादशाह, आपकी बादशाहत में सूरज गुरूब नहीं होता था, लेकिन इंसाफ का क्या आलम था। और उसके साथ साथ जब देखो अल्लाह के आगे सजदा सुजूद में बाकी रहते, कोई मामला ऐसा नहीं होता था कि अल्लाह की नाफरमानी के अलावा किया जाता हो। लेकिन ये तभी हो सकता है कि जब इंसान सोच ले, इंसान ये समझ ले कि मुझे ये काम करना है तो अल्लाह तबारक व तआला अज़बाब पैदा फरमाते हैं। और जब ये सोचता नहीं है और मनमानी जिंदगी गुजारता है तो अल्लाह तबारक
तबारक व तआला शैतान को गालिब होने का मौका अता करते हैं। एक बादशाह के ताल्लुक से आता है कि एक बादशाह था, बहुत नेक आदमी था। एक मर्तबा उसकी फौज कहीं जंगल में गई, जंगल में जाने के बाद शिकार के लिए पहुंची तो वहां पर एक गाय चल रही थी, एक बुढ़िया की गाय थी। तो उसके सिपाहियों ने उस गाय को पकड़ा और पकड़कर ज़बह किया और ज़बह करकर भून कर खा लिया। जब उसके सिपाही खाने लगे तो वो बुढ़िया ढूंढती ढूंढती अपनी गाय को पहुंची, देखा कि उसको ज़बह कर दिया है और बादशाह के सिपाहियों ने उसको खा लिया है। तो बुढ़िया बहुत परेशान हुई और उसने कहा कि भाई ये मेरी गाय थी और इसी पर मेरा गुजारा और बसर था, इसके दूध को निकालती और मैं बेचकर इससे अपना खर्च पूरा किया करती थी। आप ऐसा करें कि ठीक है आपने काट ली है तो आप इसकी रकम दे दें या मुझे एक गाय दिलवा दें जो दूध देने वाली हो। उन सिपाहियों ने कहा कि जाओ, अरे बुढ़िया जा तो अपना काम कर, तुझे मालूम नहीं है उनके बादशाह के सिपाही और बादशाह के लिए शिकार करने के लिए जंगल में आए हैं। बुढ़िया बहुत परेशान हुई, लेकिन जब कोई रास्ता नहीं मिला तो वहां के जो आलिम दीन थे उनके पास वो बुढ़िया गई और उसने कहा कि हजरत मेरी गाय बादशाह के सिपाहियों ने ज़बह करके खा ली है, लिहाजा आप मुझसे इंसाफ दिलाइए और वो बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। उस वक्त के बादशाह आज के बादशाहों की तरह नहीं थे, वो भी दिन भर हुकूमत करते और रात को अल्लाह के आगे सजदे में सर डाल दिया करते थे। तो उस आलिम दीन ने कहा कि बादशाह ऐसा नहीं है बल्कि उसके सिपाहियों की यह हरकत है जिन्होंने गलती हरकत की है, लिहाजा मैं तुम्हें एक मशवरा देता हूं कि जब बादशाह अपने शिकार से वापस होगा तो वापस होने के वक्त एक पुल है, उस पुल से वो बादशाह गुजरेगा और जब उस पुल से गुजरेगा तो तू वहां चली जा और जाकर उस पुल के पास बैठ जा। बादशाह जब उस पुल से गुजरेगा तो बादशाह की सवारी को रोक लेना और बादशाह को अपनी बात सुना देना। बुढ़िया को तरतीब अच्छी लगी और उस पुल के पास जाकर वो बुढ़िया बैठ गई। जब बादशाह का काफिला आया वहां से तो बुढ़िया खड़ी हो गई और खड़ी होकर बादशाह के सवारी के सामने आ गई और उसने कहा कि रुक जाओ, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ। बादशाह रुक गया और अपनी सवारी से उतरा और कहा कि अम्मा जान बताइए आपको क्या परेशानी है, आप मुझसे क्या बात करना चाहती हैं। तो बुढ़िया ने सारी बात नहीं बताई, बुढ़िया ने कहा कि सुनो तुम मुझे ये बताओ कि क्या अपना मामला इस दुनिया के पुल पर हल करना चाहते हो या उस पुल सरात के पुल पर अपने मामले को हल करना चाहते हो। अगर तुम्हें ये मंजूर है कि इसी दुनिया में तुम्हारा मामला हल हो जाए तो मैं इसके लिए तैयार हूँ, और अगर इसके लिए तैयार नहीं है तो तुम जा सकते हो, कल कयामत के दिन पुल सरात के पुल पर मैं तुमसे हिसाब मांगूंगी और हिसाब लूंगी। वो बादशाह मेरा और आप जैसा आदमी नहीं था, अल्लाह का सच्चा बंदा था, नीचे उतरा और अपनी पगड़ी उतार कर उस बुढ़िया के कदमों में रख दी और कहा कि अम्मा जान मैं आपके कदमों में अपनी पगड़ी को रखता हूँ और मैं आपसे माफी मांगता हूँ। और आंसू से बेतहाशा रोने लगा और कहा कि बताइए मैं कल कयामत के दिन पुल सरात के पुल पर अपना हिसाब देने की ताकत नहीं रखता, अगर आप मुझसे हिसाब लेना चाहती हैं तो यही हिसाब ले लें, मैं हिसाब देने के लिए तैयार हूं, मैं आपसे मामला तय करने के लिए तैयार हूं। बुढ़िया ने कहा, उसने सारी बात बताई और कहा कि आपके सिपाहियों ने मेरी गाय को ज़बह कर दिया और खा लिया है। बादशाह ने उन सिपाहियों से मालूम किया और उनको सजा का ऐलान किया और उसके साथ साथ उस बुढ़िया को 70 गाय इनायत की, 70 गाय की, एक गाय के बदले 70 गाय देकर कहा कि अम्मा जान मैं आपसे माफी मांगता हूं और मुझे माफ कर दें, इसलिए कि अगर आज आपने मुझे माफ नहीं किया तो कल कयामत के दिन मैं आपको जवाब न दे सकूंगा। सलाहुद्दीन अय्यूबी सलीबी जंगों में मसरूफ थे, दुश्मन की तादाद बहुत ज्यादा थी, मुसलमान की तादाद बहुत मुख्तसर सी। इत्तला मिली कि दुश्मन का बेड़ा आ रहा है, बड़ा जहाज आ रहा है जिसके अंदर
ईसाई और सलीबी जो है बड़ी तादाद में आ रहे हैं और मुसलमानों से जंग करेंगे। हजरत सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को फिक्र लाग हो गई कि ये क्या मामला है, अभी तो हम तादाद में पहले ही कम थे, इनके लोग और भी आ रहे हैं। परेशान हुए, चुनाचे वो बैतुल मक्दस पहुंचे। बैतुल मक्दस पहुंचने के बाद रात में अपने मुसल्ले को बिछाया और पूरी रात रुको और सजदे में गुजार दी और अल्लाह के आगे रोते रहे और दुआएं मांगते रहे। सुबह हो गई, सुबह की नमाज पढ़कर फजर के बाद बाहर निकले तो देखा कि एक अल्लाह वाला बंदा खड़ा हुआ है। महसूस होता है कि कोई नेक बंदा है, तो उसको देखा, देखकर कुछ तसल्ली हुई, पुर नूर चेहरा था। तारीख में लिखा है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी उसके पास गए और जाकर उसको सलाम किया और अर्ज किया कि हजरत दुआ फरमा दीजिए, दुश्मन का एक बहुत बड़ा जहाज, बहुत बड़ा बेड़ा आ रहा है और वो अगर आ गया तो मुसलमान मुख्तसर से हैं और मुसलमानों को वो खत्म कर देंगे, बस अगर कोई जात है तो वो अल्लाह की जात है, तो इसको बाकी रख सकता है। वो शख्स कोई मामूली शख्स नहीं था। हजरत सलाहुद्दीन अय्यूबी ने भी उनके चेहरे से भांप लिया था कि कोई बरगुजीदा शख्सियत है। तो उन शख्स ने देखा और देखने के बाद कहा कि सलाहुद्दीन तुम क्यों परेशान होते हो, तेरे रात के आंसुओं ने दुश्मन के जहाज को गर्क कर दिया है। उनको अल्लाह ने कश्फ का मामला दिया होगा। उन्होंने कहा कि सलाहुद्दीन तू क्यों परेशान होता है, तूने जो रात अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाकर दुआ की है, अल्लाह से जो मांगा है, उसके बदले अल्लाह ताला ने उस जहाज को नेस्त नाबूद कर दिया है और पानी में गर्क कर दिया है, तुम आराम से रहो, अपना काम करो। वाकया गुजर गया, 3 दिन गुजर गए। 3 दिन के बाद सलाहुद्दीन अय्यूबी के पास इत्तला पहुंची कि जो लोग मुसलमानों से जंग के लिए आ रहे थे, सारा का सारा जहाज जो है पानी में गर्क हो गया और सब के सब डूब के मर गए। ये कौन सी ताकत थी? यही तो ताकत है मेरे और आपके पास, लेकिन ना मैं जानता हूं उसको सही इस्तेमाल करना, ना आप जानते हैं, हम नहीं जानते। मशहूर वाकया है हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह को, जो हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह के शेख थे, हजरत को जो है मुजफ्फरनगर की जेल में बंद कर दिया गया, लेकिन जब नमाज का वक्त होता तो आज भी वो मस्जिद मौजूद है और वो जेल मौजूद है। तो इतनी दूर मस्जिद है जैसे यहां से लेकर ऊपर का मेन रोड है, खुद ब खुद जेल का दरवाजा खुल जाता, ताला खुल जाता और हजरत बाहर निकलते खामोश और मस्जिद में जाकर नमाज पढ़कर थे वापस। ये कौन सी ताकत थी? उसके बाद दूसरी साजिश हुई हजरत के ताल्लुक से। जेलर ने कहा कि हम इनको ऐसे नहीं मार सकते, इनको मारने का आसान तरीका यह है कि एक जहरीला सांप इनके बैरल में छोड़ दिया जाए ताकि सांप इनको काट ले और ये मर जाए। तो हजरत बैठे हुए तस्बीह पढ़ रहे थे, सांप आया और सांप ने देखा और रुख मोड़ लिया और मुड़ने के बाद वही सांप ने उस जेलर को काटा और जेलर मर गया हजरत का। यानी ये कौन सी ये रूहानी ताकतें हैं? कौन से बुजुर्ग का वाक्य है मुझे याद नहीं है कि किसी से पूछा कि तुम्हारे पास कौन सी ताकत है, तो हजरत ने अपनी तस्बीह को निकाला और निकाल कर कहा कि देखो ये मेरे पास ताकत है, इससे बड़ी ताकत हमारे पास कोई नहीं। ये क्या है? ये अल्लाह से लो लगाना है, अल्लाह से ताल्लुक को जोड़ना है। जैसा गुज़श्ता 3 जुमों से बातें अर्ज की जा रही है, अल्लाह से जोड़ने का जो वाहिद रास्ता है वो कुरान और मस्जिद है और हदीस है। अगर हम मस्जिद से जुड़ेंगे तो फिर अल्लाह से जुड़ेंगे, कुरान से जुड़ेंगे तो अल्लाह से जुड़ेंगे, अल्लाह के रास्तों में चलने से जुड़ेंगे तो अल्लाह से जुड़ेंगे। और तकदीर तभी बदल सकती है जब अल्लाह से दुआ की जाए और अल्लाह से मामला किया जाए। मुल्ला ताहिर लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल्फ सानी रहमतुल्लाह अलैह के 2 बेटों के उस्ताद हैं। हजरत मुजद्दिद अल्फ सानी रहमतुल्लाह अलैह को कश्फन पता चला कि मुल्ला ताहिर की पेशानी पर मुल्ला ताहिर लाहौरी शक्की लिखा हुआ है।
बड़े मजाकी थे, तो हजरत ने इसका तज़किरा अपने दोनों बच्चों से किया कि तुम्हारे उस्ताद मुल्ला ताहिर लाहौरी की पेशानी पर अल्लाह ने शक्की लिख दिया है। तो बच्चे थे, उस्ताद की मोहब्बत जागी और कहा कि अब्बा जी आप ऐसा करें, आप अल्लाह से दुआ कर दीजिए कि अल्लाह ताला शक्की हटा दें, शक्की की जगह सईद लिख दें, यानी खुशनुमा लिख दें, अच्छा लिख दें। तो हजरत ने दुआ फरमाई, अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को कबूल कर लिया और रिवायत में लिखा है कि शक्की हटा दिया और अल्लाह ने उसकी जगह सईद लिख दिया, खुतबात-ए-ज़ुल्फ़िकार में लिखा है। ये क्या मामला है? यही तो मामला है कि जब अल्लाह से ताल्लुक जुड़ जाता है तो अल्लाह तबारक व ताला मोमिन की बात इस तरह से सुनते हैं कि जैसे हम आमने सामने हों, हम आमने सामने बैठ कर बात कर रहे हो, हमारी बसारत इतनी नहीं है कि हम उसको देख सकें, हमारी समाअत इतनी नहीं है कि हम उसको सुन सकें, इसलिए कि हम तो बहुत कमजोर हैं। हजरत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से आता है कि एक मर्तबा सफर कर रहे थे, सफर करते करते पानी के कश्ती पर सफर हो रहा है, पानी की कश्ती है, तो बराबर में दूसरी एक कश्ती आई तो उस पर कुछ नौजवान लड़के और लड़कियां थी जो औबाश किस्म के थे, जो बुराइयों में मुब्तला थे, महसूस होता था कि उन्होंने नशा कर रखा है और वाहियात बातें कर रहे थे, कुछ गा रहे थे। और जब इनकी कश्ती करीब पहुंची तो हजरत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह को देखा और देखकर नौजवानों ने आवाजें कसी और हंसने लगे। अब जो सीधा साधा आदमी कभी गुजरता है और कुछ औबाश किस्म के लड़के गुजरते हैं तो उसको छेड़ते हैं, ये जमाना कदीम से चला रहा है। तो हजरत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह के साथ जो लोग थे उन्होंने कहा कि हजरत कितनी तकलीफ की बात है, एक तो समंदर में सफर कर रहे हैं, हर वक्त खतरे में हैं, और उसके बावजूद ये जगह तो अल्लाह अल्लाह करने की, अल्लाह को याद करके सफर करने की है, और ये लड़के जो हैं नशे में हैं, औबाश किस्म के लड़के हैं, बदतमीज हैं, और बदतमीजी पर भी ये बदतमीजी के आपको भी छेड़ रहे हैं, आप तो अल्लाह के वली हैं, लिहाजा आप दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इनको इसी समंदर में गर्क कर दे। हजरत खामोश रहे, फिर उन लड़कों ने छेड़ा, फिर कहा कि हजरत आप इनके लिए बद्दुआ कर दीजिए कि ये गर्क हो जाए। तो रिवायत में आता है कि हजरत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने दोनों हाथ उठाए और कहा, ए अल्लाह तूने इसको दुनिया में जिस तरह खुश रखा है आखिरत में भी खुश रखना, ए अल्लाह जिस तरह तूने इनको दुनिया में खुश रखा है आखिरत में भी खुश रखना, ताकि ये तेरे बंदे हैं और खुश रहे। अल्लाह को इतनी पसंद आई आपकी दुआ कि अल्लाह ने उनको हिदायत दी और उन तमाम के तमाम ने तौबा कर ली और नेक बन गए। आज जो है इसी की जरूरत है, हम अपने बच्चों को बद्दुआएं देते हैं, बुरी बुरी बातें कहते हैं, बेहतर है कि हम बद्दुआ ना दें बल्कि उनको दुआएं दें, अल्लाह से मांगे, और जब अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह ताला अस्बाब पैदा फरमाएंगे, लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि दिल के साथ हो। एक बुजुर्ग के बारे में आता है कि मुस्तकिल उठते, तहज्जुद की नमाज अदा करते और औरात वज़ाइफ किया करते थे, लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि देर से सोए और जिहाद की वजह से, जिहाद में थे उस जमाने में, तहज्जुद कजा हो गई, तहज्जुद कजा होने के बाद पूरा दिन गुजर गया रोते रोते, बार बार अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाते, ए अल्लाह मैं तेरा बंदा हूं और तेरे आगे फजर से पहले रोना मुझे नसीब नहीं हुआ, मैं कितना बदनसीब हूं, मैं कितना बदबख्त हूं। रोते रोते बुरा हाल था, रात को सोए, थके हुए थे, सख्त नींद आई, अभी तहज्जुद का वक्त हुआ है, एक शख्स आया और आकर कहा कि हजरत उठिए, तहज्जुद का वक्त हो चुका है, आप नमाज पढ़ें, वक्त खत्म हुआ जाता है। हजरत ने कहा कि बहुत शुक्रगुजार हूं तुम्हारा, तुमने उठा दिया, आप कौन है, मैं तुम्हें जानता नहीं हूं, आप कौन है? कहा कि आपका वक्त खत्म हो रहा है, पहले नमाज पढ़े फिर बताऊंगा। कहा कि नहीं आप बताओ। कहा कि मैं आपका भला नहीं चाहता था लेकिन फिर भी मजबूर हूं, मैंने आपको जो है उठाया है, मैं शैतान हूं, मैंने आपको तहज्जुद के लिए उठाया है। उन्होंने कहा कि शैतान तो तहज्जुद के लिए सुलाता है, उठाता कहां है, शैतान का मामला तो सुनाना है। तो उसने कहा कि आप जानते नहीं हैं, आप इतना रोए कि आपके इस रोने पर अल्लाह ताला ने
نے سالوں کی تہجد کا اجر آپ کو عطا فرما دیا, اس لیے میرا دل نہیں چاہا کہ آپ کی پھر تہجد قضا ہو, پھر تہجد چھٹے اور پھر آپ روئے اور پھر اللہ سے آپ مانگے. لہذا شیطان تو کوئی موقع چھوڑنا نہیں چاہتا, کوئی وقت نہیں چھوڑنا چاہتا کہ کسی طرح سے ہم ان کو نکالیں اور اپنے ہاتھ سے آگے ہٹائیں. انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرے. اگر میں نمازی ہوں تو مجھے اپنے نماز پر فخر نہیں ہونا چاہیے, اگر کوئی عالم ہے تو اس کے اپنے عالم ہونے پر فخر نہیں ہونا چاہیے. کوئی بھی کوئی عمل کر رہا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا اس پر انعام ہے. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں, اتنے بڑے استاد حدیث کے کہ ایک مرتبہ میں, ایک دفعہ میں آپ کے سبق کو سننے کے لیے 40,000 لوگ بیٹھا کرتے تھے. 40,000 لوگ, کیسا علم ہوگا, کیسی آواز ہوگی, کیا مرتبہ ہوگا, وہ تو اللہ ہی جانتا ہے. ایک مرتبہ جب حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کا انتقال کا وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے شاگردوں سے کہا کوئی مجھے پلنگ سے زمین پر ڈال دو, زمین پر کپڑا بچھا ہوا نہیں ہونا چاہیے, زمین ننگی مٹی کی زمین ہونی چاہیے. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کو زمین پر ڈال دیا, اور زمین پر ڈالنے کے بعد آپ اپنی داڑھی کو نوچ دے اور اپنے کلے کو زمین سے لگاتے اور زمین سے لگا کر گڑ گڑا کر دعا کرتے, اے اللہ میرے پاس کچھ نہیں ہے, میں نے دنیا میں کوئی ایسا عمل نہیں کیا ہے جس کی وجہ سے میں آپ سے مغفرت طلب کروں, آپ رحیم ہیں, آپ کریم ہیں, آپ مجھے معاف فرما دیں اور مجھے میرے گناہوں کو ختم فرما. یہ کون سا معاملہ تھا؟ طلبہ نے دیکھا کہ جس نے 40,000 شاگردوں کو پڑھایا وہ اس طرح سے گڑ گڑا رہا ہے اور رو رہا ہے. طلبہ نے پوچھا کہ حضرت یہ کیا معاملہ ہے, حضور یہ کیا معاملہ ہے؟ حضرت عبداللہ بن مبارک نے فرمایا کہ بھائی میرے پاس کوئی عمل ایسا نہیں ہے جس کی وجہ سے میں اللہ کو اپنی صورت دکھا سکوں, بلکہ میں اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اللہ سے رحم مانگ رہا ہوں, میں اپنے سفید بال پیش کر کر اللہ کے آگے کہہ رہا ہوں کہ اے اللہ میرا کوئی عمل ایسا نہیں ہے, بس میں آپ کا خوف طلب کرتا ہوں اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہوں, آپ مجھے معاف فرما دیں. یہ طریقہ رہا ہے, اس طریقے کو ہمیں عمل کرنا چاہیے. اور جب تک ہم یہ نہیں سوچیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی رحیم ہے کریم ہے تب تک بخشش مشکل ہے. بہت حالات ہیں, آج ہم ہر وقت ہنستے ہیں خوش رہتے ہیں, یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے کہ اللہ نے ہر انسان کو خوش رکھا ہے, اللہ خوش رکھے. لیکن سچائی یہ ہے کہ دنیا جو ہے وہ خوشی کی جگہ نہیں ہے بلکہ غم کی جگہ ہے. دارالعلوم دیوبند کی جو بنیاد رکھی گئی حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے اس وقت کے ایک درویش سے اس کی بنیاد رکھوائی تھی جن کا نام منے میاں تھا. حضرت نے منے میاں سے کہا کہ آپ دارالعلوم کی بنیاد رکھیں, مدرسے کی بنیاد رکھیں. تو حضرت نے بنیاد رکھ دی. ان کے تعلق سے آتا ہے کہ کبھی ہنستے نہیں تھے, کسی نے دیکھا ہی نہیں کہ آپ کو ہنستے ہوئے. کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ ہنستے نہیں ہیں, آپ کو ہنسنا چاہیے. تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ دنیا ہنسنے کے لیے نہیں ہے, ہاں جب اس دنیا سے چھٹکارا مل جائے گا اور ایمان کے ساتھ چلے جائیں گے تو ضرور ہنسیں گے. چنانچہ ان کی موت واقع ہو گئی, موت سب کو آنی ہے. تو لکھا ہے کہ جب حضرت کی موت ہو گئی اور غسل کا موقع آیا تو کھل کھلا کر ہنسنے لگے, اور حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کے دادا یعنی حضرت مفتی شفیع عثمانی صاحب کے والد حضرت مولانا یاسین صاحب نے ان کو ہنستے ہوئے دیکھا. یہ ہے موت. اصل موت وہی ہے کہ جو مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے وہ کامیاب زندگی ہو, کامیاب زندگی ہو. بار بار بہت اس ممبر سے آپ نے حضرت رحمت اللہ علیہ سے بہت سارے واقعات سنے ہوں گے. حضرت کے ایک رشتہ دار تھے حافظ صاحب, مجھے نام یاد نہیں ہے, 25-30 سال پہلے حضرت کا واقعہ انتقال ہوا تھا.
एक मस्जिद में इमाम थे, नमाज पढ़ा रहे थे, सिर्फ हाफिज थे। मस्जिद वालों को कहा कि भाई आप अपना हिसाब ले लें, मस्जिद का हिसाब किताब, आज घर जा रहा हूं, कल मुझे जाना है। कहा कि क्या बात हो गई, क्यों जाना है हजरत, कोई तकलीफ है, आप बताइए हमें। कि नहीं, तकलीफ तो कुछ नहीं है, कल इंशाल्लाह मौत आ जाएगी। अजीब बात है, एक जमाने से रह रहे थे तो उनको समझे कि शायद मजाक कर रहे हैं। हिसाब दे दिया, हिसाब देने के बाद अपना बोरिया बिस्तर लपेटा, संदूक लेकर घर को आ गए। घर वालों ने कहा क्या खैरियत है, कैसे आना हुआ। कहा कि कुछ नहीं, कल इंशाल्लाह मौत आ जाएगी इसलिए आ गया। घर वाले भी मजाक समझे, घर वालों ने कहा कि इस तरह से मजाक नहीं करनी चाहिए। कहा कि नहीं, मजाक नहीं है, बिल्कुल सही बात कह रहा। दूसरा दिन हुआ, सुबह 9 बजे कहा कि क्या टाइम हो रहा है, कि 9 बज रहे हैं। कि अच्छा अच्छा, अभी तो 2 घंटे हैं, 11 बजे मौत आएगी, चलो मैं नहा लेता हूँ। नहाने चले गए, नहा कर आए और चारपाई बिछाई, क़िबले की तरफ मुंह किया और लेट गए। कहा कि अब तो बस इंशाल्लाह मौत आ ही जाएगी। घर वालों को बुला लिया, सब समझ रहे हैं कि मजाक कर रहे हैं, बातचीत चल रही है, चल फिर रहे हैं, कोई बीमार नहीं है, तकलीफ नहीं है। कहने लगे अब क्या टाइम हुआ कि 11 बजने वाले हैं। कि अच्छा अच्छा, फी अमानिल्लाह, सलाम किया और कलमा पढ़ा और रूह अल्लाह के सपुर्द कर। ये थे वो बादशाह जिन्होंने अपनी जिंदगी अल्लाह के लिए जी थी। तो अल्लाह ताला उनको आगाह कर देते हैं, अल्लाह ताला उनको जो है बतला देते हैं कि तुम हमारे मेहमान हो, आने वाले हो। हजरत मौलाना याकूब मुजद्दीदी रहमतुल्लाह अलैह मशहूर बुजुर्गों में गुजरे हैं। 40-45 साल पहले हजरत का वाकया, इंतकाल का वाकया हुआ। हजरत ने अपने घर वालों को जमा किया, कहा कि सबको बुलाओ। सब आ गए। आने के बाद हजरत ने कहा कि जरा मैं नहा कर आ जाऊं, बैठो। नहा कर आए और हजरत ने कहा कि आप लोग इत्मीनान से बैठो। कहा क्यों बुलाया है। कहा कि मौत आने वाली है इसलिए बुलाया है। घरवाल कह रहे क्या कह रहे हैं आपके। हाँ बस यही है। सबको कुछ मुख्तसर सा समझाया दीन के ताल्लुक से, इस्लाम के ताल्लुक से, और उसके बाद जो है लेट गए और कहा कि देखो मेरे पैरों से रूह निकल चुकी है, फिर कहा कि दिमाग से निकल चुकी है, फिर आखिर में फरमाए कि अब रूह कल्ब में अब निकलने वाली है, और कलमा पढ़ा और सलाम करते हुए रूह फरमाया। अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को बता देते हैं कि अब रूह जाने वाली है और वो जाने की तैयारी में रहते हैं। अल्लाह ताला मुझे और आपको भी ऐसा बनाए कि हमें जाने से पहले जाने की हमारी तैयारी हो जाए। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक दे। वाखिरु दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। काबे पे पड़ी जब पहली नजर, क्या चीज है दुनिया भूल गया, क्या चीज है दुनिया भूल गया।